बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी अचारी भिंडी गोश्त। ये बहुत ही मज़े की और सबकी फेवरेट रेसिपी है। इसे कैसे बनाए जाते हैं, चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तकरीबन 1 कप के करीब कुकिंग ऑयल डालेंगे और इसके बाद तकरीबन 1 टेबलस्पून कुटा हुआ अदरक लहसुन शामिल कर देंगे। अदरक लहसुन को सौते होने के बाद हम इसमें तकरीबन 1 टीस्पून के करीब ज़ीरा डालेंगे और इसे भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें चिकन डाल देंगे। चिकन को तकरीबन 1 मिनट के मैंने अच्छे से भून लिया था। इसका मकसद ये है कि 1 मिनट आपने अच्छे से चिकन को भून लेना ताकि चिकन में जो स्मेल है वो अच्छे से दूर हो जाए। इसके बाद तकरीबन 1 टेबलस्पून हम इसमें ऐड करेंगे कलौंजी और इसके साथ मेथी हम डालेंगे, मेथी दाना डालेंगे और कलौंजी डालेंगे तकरीबन 1 टेबलस्पून के करीब। 1 टेबलस्पून रेड चिली पाउडर डालेंगे। आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 1 टीस्पून हम इसमें ऐड करेंगे सूखा धनिया पाउडर। 1 टीस्पून सॉल्ट यानी नमक ये डाल देंगे और इसके बाद तकरीबन 2 टेबलस्पून योगर्ट यानी दही डाल देंगे और फिर अच्छे से इनको मिक्स कर लेंगे। ये देखें जी, चिकन हमारा अच्छे से गल चुका है। चिकन को गलाने के लिए मैंने कोई एक्स्ट्रा पानी वगैरह इसमें ऐड नहीं किया था। जो मैंने योगर्ट यानी दही डाला था उसी में मैंने तकरीबन 5 मिनट के लिए चिकन को ऊपर से कवर करके अच्छे से पकने के लिए छोड़ दिया था और 5 मिनट के बाद अब चिकन अच्छे से पक चुका है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें भिंडियाँ डाल देंगे। बारीक कटी हुई भिंडी इस तरह से काट लीजिएगा और साथ ही हम इसमें प्याज डाल देंगे। जो भी आपको शेप पसंद हो आप उस तरह के प्याज इसमें काट के डाल सकते हैं। प्याज मैं थोड़े ज़्यादा इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि जो भिंडी है उसमें जो प्याज का फ्लेवर है बहुत ही अच्छा आता है। इसमें थोड़े उस क्वांटिटी से ज़्यादा ऐड किया करें, बहुत इसका फ्लेवर इसमें भिंडियों में बहुत ही अच्छा आएगा। और इसी पॉइंट पे हम बारीक कटे हुए टमाटर डाल देंगे और तकरीबन 7 से 8 मिनट के लिए हमने भिंडियों को अच्छे से इसमें भून लेना है। इसी पॉइंट पे हम इसमें ग्रीन चिली इस तरह से कटी हुई ऐड कर देंगे और लास्ट में तकरीबन 1 टीस्पून के करीब ड्राई वाली कसूरी मेथी डाल देंगे। इससे जो हमारा भिंडियों में फ्लेवर अचारी फ्लेवर बन जाएगा। हमने पहले कलौंजी डाली थी इसमें और मेथी दाना डाला था और ये जो हमने अब ड्राई वाली कसूरी मेथी डाली है, इन तीनों चीज़ों से इसमें जो है अचारी फ्लेवर आएगा, बहुत ही मज़े का फ्लेवर आएगा। ये ज़रूर ऐड कीजिएगा और इसके बाद हम इसे पकने देंगे। बगैर पानी डाले हम इसे हाई फ्लेम पे अच्छे से भून लेंगे ताकि इसमें जो लेस बनती है भिंडियों में अच्छे से ये ख़त्म हो जाए। इसे अच्छे से आपने 7 से 8 मिनट के लिए भून लेना है हाई फ्लेम पे, बगैर पानी वगैरह ऐड किए कुछ भी ऐड नहीं करना और इसी तरह से आपने इसे मुसलसल चमचा हिलाते रहना है। ये देखें जी, तकरीबन 7 मिनट गुजर चुके हैं और ये देखें भिंडी हमारी बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है और प्याज भी इसमें पक चुका है। कोई पानी इसमें नहीं ऐड किया मैंने और ये देखें जो स्टार्ट में इसमें लेस बन रही थी वो भी इसमें ख़त्म हो चुकी है और अब बस हम इसे डिश आउट कर लेंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और हमारी आज की डिश भी बिल्कुल बनके तैयार हो चुकी है। आई होप कि हमेशा की तरह आपको मेरी ये रेसिपी भी बहुत ही पसंद आई होगी और आप इसे लाइक करेंगे। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर दें और साथ में जो बेल आइकन दिया है उसे भी प्रेस करें ताकि मेरी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।